तो गाइस आज जो लाइट रिपेयर होने के लिए है मोदी जी द्वारा स्कूल में वितरण किया गया। तो लाइट को जलाकर देखते हैं तो नहीं जल रहा था। तो सबसे पहले सारे पेज को अच्छी तरह से खोलेंगे और पीसीबी को अच्छी तरह से निकाल देंगे। बैटरी को चेक किया, बैटरी हमारा ठीक दिखाई दे रहा था। तो कस्टमर ने बोला इसे चार्जर से चार्ज करने वाला बनाना है। तो मेरे पास इतने सारे चार्जिंग मॉड्यूल पड़े हैं जिसमें से मैं एक यूज करने वाला हूँ। तो सबसे पहले चार्जिंग मॉड्यूल को अच्छी तरह से कनेक्शन कर देंगे। चार्जर से कनेक्ट किया था, हमारा चार्जिंग हो रहा था। तो गाइस इसका ये लाइट भी खराब है। तो लाइट को अच्छी तरह से खोल लेंगे और ये लाइट हमारा खराब हो गया, जिसके बदले से इस लाइट को लगाना है। कनेक्शन करने के बाद लाइट को अच्छी तरह से पैक कर देंगे और लाइट का कनेक्शन अच्छी तरह से करने के बाद हमारा लाइट पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। तो गाइस पीएम द्वारा वितरण की गई सबसे बेस्ट लाइट थी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो।